السلام علیکم. آج کے پروگرام میں ہم آڈٹ آف ٹریڈنگ ایکٹیویٹیز کے بارے میں بات کریں گے. ہم نے پچھلے پروگرام میں آڈٹ آف کیش ٹرانزیکشنز کے بارے میں بات کی تھی. اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آج ہم ٹریڈنگ ایکٹیویٹیز کا آڈٹ کس طرح کیا جاتا ہے اور ٹریڈنگ ایکٹیویٹیز پہ انٹرنل کنٹرول کس طرح کیا جاتا ہے اس پہ بات کریں گے. ٹریڈنگ ایکٹیویٹیز کو ہم چار حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں. پرچیزز یعنی پرچیز آف گوڈس فار دا پرپز آف ری سیل, پرچیزز ریٹرنس یعنی وہ چیزیں جو کمپنی خریدتی ہے لیکن کسی وجہ کی بنیاد پہ ان میں سے کچھ یا سارے کو واپس کر دیا جاتا ہے سپلائر کو, سیلز یعنی سیلز آف دوز گوڈس جس میں کہ کمپنی اپنی ایکٹیویٹیز کرتی ہے, اور سیلز ریٹرنس یعنی وہ مال جو آپ نے کسی کو بیچا ہو اور کسٹمر نے کسی وجہ سے آپ کو واپس کر دیا جائے کر دے. یہاں پہ میں ایک بات کی وضاحت کر دوں کہ ہم جب پرچیزز کہتے ہیں تو کریڈٹ پرچیزز کی بات کرتے ہیں, کیونکہ کیش پرچیزز تو کیش ٹرانزیکشنز میں کور ہو گئی. اسی طرح جب ہم سیلز کی بات کرتے ہیں تو کریڈٹ سیلز کی بات کرتے ہیں, کیونکہ کیش سیلز تو کیش بک میں کور ہو جاتی ہیں. اب ہم آتے ہیں, سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں پرچیزز کو کس طرح انٹرنل کنٹرول کیا جا سکتا ہے. پرچیزز کے انٹرنل کنٹرول کے مقاصد کیا ہونے چاہیے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ صحیح گوڈس یعنی کہ صحیح مال صحیح قیمت پر صحیح مقدار میں صحیح کنڈیشن میں اور صحیح وقت پہ خریدا جائے. اگر ایسا نہیں کریں گے تو آپ کے پاس غلط چیزیں آ جائیں گی, قیمت زیادہ ہوگی, مقدار کم یا زیادہ ہوگی, چیزوں کی حالت اچھی نہیں ہوگی اور وہ آپ کو صحیح وقت پہ نہیں پہنچیں گی, اور اگر یہ سب چیزیں صحیح نہیں ہوں گی تو آپ کا بزنس صحیح طریقے پہ نہیں چلے گا. دوسری اہم آبجیکٹیو انٹرنل کنٹرول کا یہ ہے کہ جب بھی آرڈر دیا جائے تو اس کی اپروول ہو, جب گوڈس ایکسیپٹ کی جائیں تو کوئی ذمہ دار آفیسر ان کو اپروو کرے, اور جب ان کی ادائیگی کی جائے تب بھی کوئی ایک اور ذمہ دار آفیسر اس ادائیگی کی اپروول کرے, یعنی ہر مرحلے پہ ذمہ دار آفیسرز اس کی اپروول دیں. ایک اور بات یہ ہے کہ جب پیمنٹ کی جائے تو صحیح رقم کی پیمنٹ کی جائے, جتنا کریڈٹ پیریڈ سپلائر نے الاؤ کیا ہے اس کا پورا فائدہ اٹھایا جائے, اور اگر سپلائر نے کوئی ڈسکاؤنٹ کی پیشکش کی ہے تو اس ڈسکاؤنٹ کا پورا فائدہ اٹھایا جائے. جو بھی پیمنٹس کی جائیں, جو بھی آرڈرس پلیس کیے جائیں, جب گوڈس وصول ہوں یا گوڈس کی پیمنٹ کی جائے تو ہر سٹیج پہ ہر قدم پہ پراپر ریکارڈ مینٹیننس کیے جائیں, تاکہ بعد میں چیکنگ کے وقت پتہ چل سکے کہ صحیح پرچیز ہوئی تھی اور صحیح قیمت ادا کی گئی تھی کہ نہیں. ان مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے ہم کیا پروسیجرز اڈاپٹ کرتے ہیں, کن اقدامات کو استعمال کرتے ہیں, ان پہ نظر ڈالتے ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں تک ہو سکے بائنگ ڈپارٹمنٹ یعنی خریداری کرنے والا ڈپارٹمنٹ الگ ہی ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ اپنی پرچیزنگ کر رہا ہے, پروڈکشن ڈپارٹمنٹ اپنی پرچیزنگ کر رہا ہے, مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ اپنی پرچیزنگ کر رہا ہے, اس طرح کنٹرول نہیں رہتا. اگر سینٹرل بائنگ ڈپارٹمنٹ ہو تو انٹرنل کنٹرول کو زیادہ افیکٹو طریقے پہ اثر انداز کیا جا سکتا ہے. دوسرا جو آپ کا اسٹیپ لیں گے وہ یہ ہے کہ جو بھی اسٹیپس ہیں ریکویزیشن میں, یعنی جب کوئی چیز خریدنی ہوتی ہے تو کوئی بندہ اس کی ریکویسٹ کرے کہ ہم نے یہ چیز خریدنی ہے, اس کا پورا ڈیفائن کر دیا ہے کہ کس طرح وہ ریکویسٹ کی جائے گی. پھر جب وہ ریکویسٹ بائنگ ڈپارٹمنٹ کو پہنچتی ہے اپروول کے بعد تو بائنگ ڈپارٹمنٹ کیا کرے گا, کوٹیشنز انوائٹ کرے گا یا ٹینڈرز کرے گا لارج آرڈرز کے لیے, اور جب ان کو پھر کوئی بندہ اپروو کرے کہ ہاں بھی یہ آرڈر فلانی کمپنی کو دیا جائے, تو جب آرڈر دیا جائے تو اس کو کون اپروو کرے گا, یا لوکل پرچیز آرڈر جسے ہم ایل پی او کہتے ہیں یا امپورٹ آرڈر جسے ہم آئی او کہتے ہیں, اگر یہ ہوں تو ان کی کون اپروول دے گا, یہ پہلے سے ڈیسائیڈ کر لیا جائے تاکہ ہر بندہ اپنی ذمہ داری کی لمٹ کے اندر کام کرے. اور جو بھی سپلائر ہیں آپ کے جن سے آپ عام طور پہ چیزیں خریدتے ہیں ان کی ایک فائل مینٹین کی جائے جس میں ان کا نام ہو, ان کا پتہ ہو, ذمہ دار آفیسر کا نام ہو, ان کے ٹیلی فون نمبرس ہوں, ان سے نارملی کیا خریدا جاتا ہے, وہ کتنا کریڈٹ دیتے ہیں, کتنا ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں. اگر یہ سب باتیں فائل میں موجود ہوں گی تو کنٹرول بھی بہتر ہوگا اور آڈیٹنگ کی اور آرڈر کی پروسیسنگ جو ہے وہ بھی تیز ہوگی. چلیے آرڈر کے بعد مرحلہ آتا ہے چیزوں کو وصول کرنے کا, تو اس میں آپ کو کیا اقدامات دینے چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جب بھی چیزیں وصول کی جائیں اس پہ کوئی ڈاکومنٹ جاری کی جائے جسے ہم عام طور پہ گوڈز انورڈ یا گوڈز ریسیو نوٹ کہتے ہیں.
ये भी होता है कि सप्लायर जो आपको माल बेचता है वो अपने माल के साथ डिलीवरी नोट बेचता है, लेकिन आप सप्लायर के डिलीवरी नोट पे सिर्फ एनएसआर ना करें, बल्कि जो स्टोर में चीज़ों को वसूल कर रहा है वो ख़ुद भी गुड्स इनवर्ड नोट या गुड्स रिसीव नोट जारी करे, ताकि आप उन्हीं चीज़ों का इंदराज करें जो कि एक्चुअली रिसीव हो रही हैं। गुड्स इनवर्ड या गुड्स रिसीव नोट की बुनियाद पर एक किताब लिखी जाती है जिसे हम कहते हैं गुड्स रिसीव्ड रजिस्टर, जिसमें ये तमाम गुड इनवर्ड नोट्स एंटर होते हैं। उस किताब से हमें पता चल जाता है कि दिन भर में या हफ्ते भर में या महीने भर में कौन कौन सी चीज़ें किस किस बंदे से रिसीव हुई हैं। तो और उसके अंदर आप ऑर्डर से भी कंपेयर कर सकते हैं और सब्सिक्वेंट इनवॉइस से भी कंपेयर करने के लिए आपको एक रेफरेंस पॉइंट मिल जाता है। जब गुड्स रिसीव हो रही हों तो बाज़ औक़ात ये ज़रूरी होता है कि उनको वसूल करने से पहले उनकी इंस्पेक्शन की जाए, ख़ासकर टेक्निकल या साइंटिफिक चीज़ें उनको इंस्पेक्शन के बगैर वसूल नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर वसूल होने के बाद पता चले कि वो सही तौर पे काम नहीं कर रही हैं या टूटी हुई हैं या किसी कोई उनका पैरामीटर गलत है, तो फिर वापसी पे बहुत ख़र्चा होता है या बाद में डिस्प्यूट्स पैदा होते हैं। तो आमतौर पर टेक्निकल चीज़ों को वसूल करने से पहले उनकी इंस्पेक्शन की जाती है और एक इंस्पेक्शन नोट जारी किया जाता है। गुड्स की रिसिप्ट के बाद अगला मरहला आता है इनवॉइस को प्रोसेस करने का। इनवॉइस को प्रोसेस करने के लिए बहुत सारे इकदाम की ज़रूरत है। सबसे पहले तो ये है कि इनवॉइसेस किसी सेंट्रल जगह पर रिसीव की जाए, ये ना हो कि कोई इनवॉइस अकाउंट डिपार्टमेंट में जा रही है, कोई इनवॉइस प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में जा रही है, कोई बैंक डिपार्टमेंट में जा रही है, कोई मार्केटिंग डिपार्टमेंट में जा रही है, और फिर पता ही नहीं चले कि कौन सी इनवॉइस कहाँ चली गई। तो तमाम इनवॉइसें एक सेंट्रल प्लेस पे, आमतौर पर अकाउंट्स डिपार्टमेंट में या बैंक डिपार्टमेंट में, तमाम इनवॉइसें वहाँ पर आएँ। जब इनवॉइस आए तो किसी ऑफिसर की जिम्मेदारी हो कि उस इनवॉइस को ऑर्डर के साथ, गुड रिसीव नोट के साथ या इंस्पेक्शन रिपोर्ट के साथ कंपेयर करें और वेरीफाई करें कि ये इनवॉइस सही है, इसमें सही कीमत लिखी गई है, इसमें सही मकदार लिखी गई है, सही डिस्काउंट दिया गया है वगैरह। जो बंदा ये चेकिंग करे और जो बंदा उस चेकिंग को अप्रूव करे वो उस पर दस्तखत करे, ताकि ज़िम्मेदारी का तय्यन हो सके। जब इनवॉइस चेक हो जाए तो उस इनवॉइस के साथ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स, यानी मिसाल के तौर पर ऑर्डर या गुड्स रिसीव नोट या इंस्पेक्शन रोड, ये लगा के अकाउंट्स डिपार्टमेंट में ये इनवॉइस भेज दी जाए, ताकि वो उसकी पेमेंट प्रोसेस करे। परचेजेस पे इंटरनल कंट्रोल के लिए मज़ीद इकदाम। एक बात तो ये कि परचेजिंग के लिए जो भी डॉक्यूमेंट्स इस्तेमाल किए जाएँ, मिसाल के तौर पे ऑर्डर, गुड्स रिसीव नोट, इंस्पेक्शन बुक्स, जो भी डॉक्यूमेंट्स इस्तेमाल किए जाएँ, दे शुड बी प्री नंबर्ड, यानी वो किताब इस्तेमाल करने वाले के पास जब जाए तो उसमें तमाम डॉक्यूमेंट्स पर नंबर पहले से छपे हुए हों, ताकि इस बात का इम्कान ही ना रहे कि एक नंबर पे दो या तीन डॉक्यूमेंट्स जारी हो जाएं। मुख्तलिफ स्टेजेस पे, मुख्तलिफ औकात पे और फ्रीक्वेंटली इनको सिक्वेंशियल एक्यूरेसी, ये जो नंबरों का तसलसल है, इसको चेक करना चाहिए कि जो रसीद बुक या जो ऑर्डर बुक जनवरी में इस्तेमाल हो रही थी उसी में से ऑर्डर दिए गए हैं। ये तो नहीं है कि जो ऑर्डर बुक फरवरी में जारी की थी उसमें जनवरी के डेट का कोई ऑर्डर इशू कर दिया गया। तो सिक्वेंशियल एक्यूरेसी जो है, न्यूमेरिकल एक्यूरेसी जो है, उसको रेगुलरली चेक करते रहना चाहिए। इससे बहुत सारी बुराइयां जो हैं वो जन्म होने से पहले ही कंट्रोल की जा सकती हैं। एक ड्यूटीज़ को, जैसा कि आपने एक पिछले प्रोग्राम में इंटरनल चेक के बारे में सीखा था, ड्यूटीज़ को इस तरह तकसीम करना चाहिए कि परचेजिंग के जो मुख्तलिफ मरहल हैं वो मुख्तलिफ लोग उनको अदा करें। ये नहीं है कि एक ही बंदा जो है वो ऑर्डर्स भी रिसीव कर रहा है, एक ही बंदा जो है वो रिक्विजिशन भी रिसीव कर रहा है, वही उनको अप्रूव भी कर रहा है, वही ऑर्डर भी लिख रहा है, वही गुड्स रिसीव कर रहा है और वही इनवॉइस को अप्रूव भी कर रहा है। अगर इस तरह के कामें होंगे तो ज़ाहिर है कि जो गलती हैं वो पकड़ी नहीं जाएंगी, उनकी निशानदेही नहीं हो सकेगी और उसमें मिस अप्रोप्रिएशन का इम्कान जो है वो बहुत बढ़ जाएगा। परचेजेस को कंट्रोल करने के लिए एक और तरीका जो इस्तेमाल किया जाता है, उसे हम कहते हैं बजटरी कंट्रोल। यानी हर परचेज़ का जो महीने भर में होनी है या साल भर में होनी है, एक बजट पहले ही तय कर दिया जाए और जब भी परचेसिंग की जाए तो उसको बजट के साथ कंपेयर कर लिया जाए, ताकि मजमू एक्सपेंडिचर जो है वो कंट्रोल में रहे, बजट के अंदर रहे। एक और चीज़ जो परचेज़ कंट्रोल में बहुत मददगार साबित होती है वो है स्टॉक कोडिंग। अब किसी भी बाइंग डिपार्टमेंट में या स्टोर में लाखों की तादाद में नहीं तो हज़ारों की तादाद में आइटम्स ज़रूर होते हैं। आइटम्स मिलते जुलते भी होते हैं, बहुत एक जैसे की डेफिनेशन भी तकरीबन बहुत ही करीब होती है। तो उनमें डिस्टिंक्शन करने के लिए कि एक आइटम को दूसरा आइटम ना समझ लिया जाए, एक चीज़ ऑर्डर की जाए और दूसरी चीज़ डिलीवर ना हो जाए, या एक चीज़ रिसीव हो और दूसरी चीज़ की पेमेंट ना हो जाए, उसका बेहतरीन तरीका ये है कि तमाम स्टॉक आइटम्स को कोड्स अलॉकेट कर दिए जाएँ। उससे गलतियों का इम्कान कम हो जाता है और मिस अप्रोप्रिएशन और मिस पेमेंट का इम्कान भी बहुत हद तक ख़त्म हो जाता है। अब हम आते हैं परचेजेस रिटर्न के
की तरफ, यानी किसी ने आपको कुछ चीज़ें डिलीवर की हैं, आपको वो पसंद नहीं है, वो आपकी ज़रूरत के मुताबिक नहीं है तो आपने वापस कर दी है, या कभी कभी ऐसा भी होता है कि आपने ऑर्डर तो 25 आइटम्स का किया था, गुड्स रिसीव नोट 25 आइटम का है, इनवॉइस 25 आइटम का है, लेकिन आपको एक्चुअली सिर्फ 20 आइटम डिलीवर किए गए, उन्हें हम कहते हैं शॉर्ट डिलीवरी। अगर शॉर्ट डिलीवरी हो या चीज़ें वसूल करने के बाद आपने वापस की हो, तो इन दोनों को हम परचेजेस रिटर्न्स ही कहेंगे। इसके लिए प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन होनी चाहिए। जब आप चीज़ें वापस करें तो एक डॉक्यूमेंट जारी करें जिसे हम कहेंगे गुड्स रिटर्न नोट, या अगर आपको कोई शॉर्ट डिलीवरी हो, यानी डिलीवरी नोट पे तो लिखा हो 25 आइटम लेकिन एक्चुअली सिर्फ 20 आइटम डिलीवर किए गए हैं, तो आप उस वक्त एक नोट जिसे हम कहेंगे शॉर्ट डिलीवरी नोटिफिकेशन आप जारी करें, ताकि ये बात रिकॉर्ड पे आ जाए कि आपको डिलीवरी शॉर्ट की गई है। जब आप गुड्स रिटर्न नोट जारी करते हैं या शॉर्ट डिलीवरी नोटिफिकेशन जारी करते हैं, तो ये लाजिम है कि इसको कवर करने के लिए आपको इस रकम का, उन चीज़ों की कीमत का क्रेडिट नोट सप्लायर से वसूल हो जाए, वरना आपको पूरी रकम की इनवॉइस आएगी और अगर आपने उसको कंट्रोल नहीं किया तो पूरी रकम की अदायगी भी हो सकती है। इंटरनल कंट्रोल के तौर पर भी बहुत ज़रूरी है कि जितनी आउटस्टैंडिंग गुड्स रिटर्न नोट हों, यानी ऐसे नोट जो आपने जारी किए हैं लेकिन उनके अगेंस्ट अभी तक क्रेडिट नोट नहीं आया है, उन्हें रेगुलरली फॉलोअप किया जाए। किसी अहम ऑफिसर की ये जिम्मेदारी हो कि तमाम शॉर्ट डिलीवरीज़ या गुड्स रिटर्न नोट्स का वो फॉलोअप करता रहे, ताकि क्रेडिट नोट्स आ जाएँ और इनवॉइस से टोटल अमाउंट पे पेमेंट ना हो। अब हम आते हैं ऑडिट की तरफ। ऑडिट शुरू करने से पहले, जैसा कि आपने पिछले प्रोग्राम्स में सीखा था, ऑडिट शुरू करने से पहले ऑडिटर इंटरनल कंट्रोल क्वेश्चंस बनाता है ताकि उसे इंटरनल कंट्रोल के प्रोसीजर्स का इल्म हो जाए। परचेजिंग के ऑडिट के लिए जो आप क्वेश्चनर बनाएंगे उसमें ये 5-6 सेक्शन होंगे। पहला सेक्शन है जो ऑर्डरिंग को कवर करेगा, ऑर्डरिंग का प्रोसीजर क्या है, क्या वो सेटिस्फैक्ट्री है, क्या वो काबिल एतबार है। रिसिप्ट ऑफ गुड्स का प्रोसीजर क्या है, गुड्स किस तरह रिसीव होती हैं, कौन से डॉक्यूमेंट्स किस स्टेज पे कौन जारी करता है। रिटर्न ऑफ गुड्स का प्रोसीजर क्या है, कौन उसको देखता है, कौन उसका जिम्मेदार है, कौन डॉक्यूमेंट इशू करता है, कौन उस पर दस्तखत करता है, किस जगह वो रिकॉर्ड होती हैं। फिर जब इनवॉइसें आती हैं तो उनकी अप्रूवल का प्रोसीजर क्या है, क्या वो फुल प्रूफ है, एक इनवॉइस दो दफ़ा तो पेमेंट होने का इम्कान नहीं है, उसको कौन अप्रूव करता है, उसकी लिमिट्स क्या हैं और उसको किस किस डॉक्यूमेंट के साथ कंपेयर करने के बाद पेमेंट अप्रूव की जाती है। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, कि क्रेडिटर्स को हैंडल करने का कंपनी में इंटरनल कंट्रोल प्रोसीजर क्या है। चलिए हम अब आते हैं एक्चुअल ऑडिट की तरफ। परचेजेस और रिटर्न्स के ऑडिट करते वक्त ऑडिटर को किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। सबसे पहले तो वो ये करें कि वो चंद इनवॉइसें लें। आपने अपने पिछले प्रोग्राम में सीखा होगा टेस्ट चेक के बारे में, तो टेस्ट चेक के तौर पे चंद वो रिक्विजिशन नोट लें। रिक्विजिशन नोट वो नोट होता है जो कोई डिपार्टमेंट परचेजिंग डिपार्टमेंट को भेजता है कि हमें ये चीज़ें खरीद दीजिए, तो चंद रिक्विजिशन नोट ले और उनको तमाम स्टेजेस से गुजारता हुआ चेक करता हुआ फाइनल स्टेज तक ले जाए। ये देखिए, रिक्विजिशन नोट जारी हुआ है तो उसके बेस पे कोटेशन इन्वाइट की गई होंगी या टेंडर्स इन्वाइट किए गए होंगे, उनको चेक किया जाए। कोटेशन और या टेंडर्स के बेस पे ऑर्डर लिखा गया होगा, ऑर्डर चेक किया जाए। ऑर्डर के बेस पे गुड्स आई होंगी तो गुड्स रिसीव नोट चेक किया जाए। गुड्स रिसीव नोट जो है वो गुड्स रजिस्टर में एंटर की गई होंगी और गुड्स रजिस्टर चेक किया जाए। उसकी बुनियाद पे बाद में इनवॉइस आई होगी, इनवॉइस चेक की जाए। इनवॉइस की बुनियाद पे पेमेंट वाउचर बना होगा, पेमेंट वाउचर चेक किया जाए। पेमेंट वाउचर की बुनियाद पे चेक बना होगा, चेक देखा जाए। चेक जो है वो कैश बुक में एंटर हुआ होगा, कैश बुक में एंट्री देखी जाए। कैश बुक में जो एंट्री है वो सप्लायर के अकाउंट में डेबिट की गई होगी, वहाँ पर चेक किया जाए। तो जब आप पूरा स्टेज चंद इनवॉइसों का देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि प्रोसीजर कितना इफ़ेक्टिव है और ये तसलसल के साथ ये चीज़ें उसी तरह ही होती हैं जिस तरह के प्रोसीजर में लिखा गया है। एक तो यह है कि आप पहली डॉक्यूमेंट से शुरू करें और आखिर तक जाएं। दूसरा स्टेप ये ले सकते हैं कि कुछ पेमेंट्स आप ले लें जो किसी क्रेडिटर को की गई हों और उनको बैकवर्ड ट्रेस करें, यानी अगर कोई पेमेंट की गई है तो किस पे की गई है। पेमेंट वाउचर बना होगा, पेमेंट वाउचर चेक करें। पेमेंट वाउचर किस पे बना होगा, इनवॉइस आई होगी, इनवॉइस को चेक करें। इनवाइस किस बुनियाद पे आई, गुड्स डिलीवरी हुई होंगी, डिलीवरी नोट चेक किया जाए। डिलीवरी नोट किस पे इशू किया गया, इंस्पेक्शन हुई होगी, इंस्पेक्शन नोट चेक किया जाए। इंस्पेक्शन नोट किस लिए आया, क्योंकि ऑर्डर किया गया था, ऑर्डर चेक किया जाए। तो इस तरह अगर आप सारा बैकवर्ड ट्रेस करेंगे तो कुछ को टेस्ट चेक के तौर पे, तो आपको सिस्टम की एफिकेसी का पता चल जाएगा। अगर इस चेक के दौरान बहुत सारी बेजाबतियाँ नोटिस की जाएँ तो फिर आप डिटेल चेक कर लें। इस